अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल डॉक्टर ऑफ मेडिसिन, जिसमें आज हम बात करते हैं कूफअप सिरप 120 ml के बारे में। कूफअप सिरप बेसिकली क्या होता है और इसका इस्तेमाल किस तरह से किया जा सकता है, कौन सी कंडीशंस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में भी आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन उससे पहले जो न्यू है चैनल पे, ये रिक्वेस्ट है सबसे कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू। बात करते हैं कूफअप सिरप के बारे में। कूफअप सिरप 120 ml में अवेलेबल होता है। हाइनोकॉन वाले इसको बनाते हैं, बहुत बेस्ट इसके रिज़ल्ट्स होते हैं। और ये सिरप जो है वो डिज़ाइन किया गया है खांसी के लिए, और खांसी के साथ साथ जो ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स होती हैं सांस की, उसमें भी आप इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो इसके अंदर लिवी लीफ एक्सट्रैक्ट पाया जाता है, जो कि बहुत हद तक नेचुरल वे में आपकी खांसी को जो है वो दूर करता है। अब बात करते हैं कि ये सिरप वर्क किस तरह से करता है और कौन सी कंडीशन में बेस्ट होता है। तो ये सिरप जो है वो आपको बहुत हद तक रिलीफ़ देता है, और ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स जो होती हैं सांस लेने में, जैसा कि आपका गला जो है वो अंदर से स्वेलिंग का शिकार हो जाता है खांसी कर कर के, और सांस लेने में आपको प्रॉब्लम होते हैं, आपको चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से जो है वो ब्रीदिंग इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये आपको फ़ौरी रिलीफ़ देता है। आपको जो है वो इसका जो म्यूकस होता है, थिक सा म्यूकस होता है, वो आपको जो है वो फ़ौरी रिलीफ़ देता है। आपके गले की जो स्वेलिंग है उसको दूर करके खांसी से आपको निजात जो है वो फ़राहम करता है। बहुत बेस्ट इसके रिज़ल्ट्स होते हैं। दिन में 2 मरतबा आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपकी बीमारी की नौइयत पे। तो ये इन द फॉर्म ऑफ सिरप भी अवेलेबल होता है, और टैबलेट की फॉर्म में भी ये मेडिसिन होती है। अब बात करते हैं कि कौन सी कंडीशन में नहीं लेनी चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं या अंडर एज, आप 1 साल से कम उम्र बच्चे पे अप्लाई कर रहे हैं, तो मत आप यूज़ करें। या ऑलरेडी किसी मर्ज़ में मुब्तला हैं, प्रेगनेंसी है, ब्रेस्ट फीड पे हैं, तो लेने से पहले लाज़मन अपने डॉक्टर से मशवरा कर लें। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो इसमें साइड इफ़ेक्ट्स उल्टी मतली हो सकती है, डायरिया हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं। तो वीडियो हमारी पसंद आई हो तो चैनल को लाज़मन सब्सक्राइब करें। थैंक यू।